बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद फ़रहान मोगल। मैं अपने ऑनलाइन यूट्यूब चैनल स्टार होंडा केयर सेंटर पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। जी तो दोस्तों आज के हमारा टॉपिक है वीडियो का कि ये जो टाइमिंग चेन गोटे हैं वो क्यों जल्दी आवाज़ कर जाती हैं। भाई का कहना है, ये जिस भाई की मोटरसाइकिल है वो कहता है 2 माह पहले इसकी टाइमिंग चेन गोटे डलवाई हैं फिर भी वो आवाज़ नहीं छोड़ती। मैं पहले तो आपको आवाज़ बताता हूँ कि कौन सी आवाज़ है और क्यों ज़्यादा जल्दी आवाज़ कर जाती हैं। इंशाल्लाह इसके रीज़न के रिलेटेड भी इंशाल्लाह आज बात करते हैं तफसील के साथ। जी तो दोस्तों ये आवाज़ आप आवाज़ सुन सकते हैं कि कितनी ज़्यादा आवाज़ है। ये देखिए इसके इंजन में से बड़ी आवाज़ आ रही है, आप गौर करें। अभी इंशाल्लाह इसको स्मूथ कर देंगे और इंशाल्लाह आप सब दोस्तों से इसका मसला भी शेयर करते हैं कि किस मसले की वजह से इसका ये जो है ना बाइक साउंड नहीं होती। इंशाल्लाह बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। लीवर खोलने के बाद हम 8 नंबर की टी गोटी की मदद से हम ये मैग्नेट आपा खोल लेंगे। मैग्नेट आपा खोल लिया, इसके बाद हम खोलेंगे मैग्नेट। अगर आपके पास ये मैग्नेट ग्लेल नहीं है, हम इसको अपनी ज़ुबान में मैकेनिक लोग इसको कहते हैं मैग्नेट ग्लेल। ये मैग्नेट ग्लेल अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं है। आप सिंपली गियर लीवर का बोल्ट लें, ये बोल्ट लगाया और ये कट है, ये कट है, इसको कट को हम ये इधर फंसाएंगे। ये देखें, ये आपको पूरा इजी इंशाल्लाह समझाऊंगा। ये कट फंस गया, इसके बाद हम ये खोल लेंगे 14 नंबर के पाने की मदद से। ये देखें, ये देखें। मेरी कोशिश होती है कि आपको सबसे इजी जो है उस तरीके से समझाया जाए कि आपको कोई भी चीज़ मेरी वीडियो में इंशाल्लाह मुश्किल ना लगे। आप अगर ख़ुद करवाना है, अगर आपने बाहर से भी काम करवाना है, आपको इजी हो कि काम करवाने में या करने में। मैं इंशाल्लाह मेरी कोशिश होती है कि मैं डिटेल वीडियो बनाऊं, सब भाइयों को किसी भी चीज़ समझने में किसी भी चीज़ की कोई टेंशन या परेशानी ना आए। जी तो इसके बाद हम ये मैग्नेट पुलर ले लेंगे। मैग्नेट पुलर की मदद से इसको हम टाइट कर लेंगे। और एक ज़रूरी चीज़ बता दूं, ये इसकी मैग्नेट पुलर की चूड़ी उल्टी होती है, इसको सीधी नहीं कसाई करनी, इसको उल्टी कसाई करनी है। जैसे हम बोल्ट को खोलते हैं, इसको हमने खोलना और ये कसाई हो जाएगा। इसके बाद हम 2 चाबियों की मदद से ये पुलर निकाल लेंगे। एक 24 नंबर है वो इधर आएगी, एक 17 नंबर है जो इसको हम ऐसे टाइट करेंगे और ये हमारा मैग्नेट बाहर आ गया। ठीक है वीवर, इसके बाद हमने खोलनी है मैग्नेट प्लेट के 2 पेज, 1 और 2। आप ये देख भी सकते हैं कि ये सारा काम बिल्कुल न्यू फ्रेश हुआ है। वो कस्टमर का कहना है कि यार मेरा मसला ही नहीं हल होता, मैं तो 2-3 कस्टमर के पास मैकेनिकों के पास गया हूँ, मेरा मसला हल ही नहीं होता। मैंने भाईजान को कहा इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे इस मसले को हल करने का, पर पूरी डिटेल के साथ पूरा अच्छे तरीके से देख के इंशाल्लाह इसका मसला भी हल करेंगे और आज के बाद इंशाल्लाह ये मसला भी नहीं आएगा। जी तो ये हमने ये 2 बोल्टों को हल्की हल्की इसका चोट लगानी है। उसके पास मोटी बिट है, हम इसको कर लेंगे। ये हैमर पेचकस की मदद से हमने इसको खोल लेना। ये 1 बोल्ट खुल गया, इसके बाद ये 2 बोल्ट मैग्नेट प्लेट के 2 बोल्ट होते हैं, ये हम खोल लेंगे। ये खुल गया। दोस्तों मेरे जो मैकेनिक हजरात भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, जो व्यूवर्स हैं, जो काम थोड़ा सा जानते हैं, उनसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जब बाइक खोलते हैं तो आप अच्छे तरीके से देख के उसको फिट करें कि मैं कोई कमी वगैरह तो नहीं कुछ हो रहा। अगर कुछ हो रहा हूँ तो मैं उसको अच्छे तरीके से देख लूँ। बाद में कस्टमर फिर परेशान होता है, वो कहता है यार मैं तो परेशानी में ही आ गया हूँ। जी तो व्यूवर्स हमने मैग्नेट प्लेट खोल लिया। मैग्नेट प्लेट के बाद हम खोलेंगे, इसको करेंगे टॉप पे। इसका टॉप करना नहीं भूलना आपने, इसको सबसे पहले हम करेंगे टॉप पे। ये हमने कर लिया टॉप पे। ये देखें, ये टी है और ये निशान है, ये टी और निशान पे हम करके इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हम ये इसका 14 नंबर के पाने से इसका टेंशन रॉड खोल लेंगे। ये टेंशन रॉड खोल लेंगे। ओहो, सबसे पहला तो जो मैंने खोला इसका नुक्स है ये टाइट स्प्रिंग।
टाइट स्प्रिंग नहीं लगाना चाहिए। मैं अक्सर वीडियोस में कहता हूँ कि टाइट स्प्रिंग जो है ना, इसकी दाना रबड़ को ख़राब करता है। ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये दाना रबड़ टूट गई है। ये क्यों टूटती है? नीचे से टाइट स्प्रिंग लगेगा, ज़ोर तोता पतरी का ज़ोर इसके ऊपर आएगा। जब ये बाइक स्टार्ट होगी, ये जब टेंशन रॉड हमारा काम करता है, फिर लोड सारा रबड़ पे आता है। तो आप जब भी बाइक खोलें तो स्प्रिंग जो है कोशिश करें कि स्प्रिंग नरम वाला डालें जी। इसके बाद हम सारी खोल के देखते हैं कि इसमें जो मसला है ना, हमने वो मसला निकालना है। ये इसके बाद हम खोलेंगे 10 की गोटी से ये गोल टिक्की। टाइमिंग चेन गोटे नहीं डली हुई हैं, जैसा कि भाई ने कहा था कि मैंने नहीं डलवाई हैं। टाइमिंग चेन गोटे नहीं हैं, और टाइमिंग चेन गोटे भी भाई ने अच्छे वाली डलवाई है। वो कह रहा था कि मैं खुद लेके गया था मैकेनिक के पास, पहले एक मैकेनिक से डलवाई हैं। वो कहता यार ये टाइमिंग चेन गोटे मैं खुद से डालूंगा, ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। अब कस्टमर खुद लेके गया था सीके की टाइमिंग चेन गोटे, जो कि बहुत अच्छी टाइमिंग चेन गोटे हैं, कि जो वो जल्दी आवाज़ नहीं करती। ठीक है, अभी हम दूसरी खोलते हैं। अभी गोल टिक्की हम इसकी, ये गोल टिक्की खोल ली है। ठीक है, उसके बाद हम खोलेंगे इसके ये 3 पेज हैं। ठीक है, ये 3 पेज खोलने हैं। ये एक लगा 9 नंबर का, एक लगा 8 नंबर का। सबसे पहले हम ये खोल लेंगे, इसको मैग्नेट पकड़ के इसको खोल लेंगे ऐसे, तीनों बोल्ट लूज करके। उसके बाद हम ये 9 की टी गोटी वाला भी एक लगा, ये खोल लेंगे हम। इसको नुक्स तो मैंने इसका समझ लें हल कर लिया, पर आप व्यूअर्स को दिखाने के लिए और अपनी तसल्ली करने के लिए मैं इसको सारा खोल रहा हूँ कि और कोई चीज़ ना रह जाए। भाई इंशाल्लाह मेरे से इंशाल्लाह कुछ हो के जाए, वो ये ना कहे कि फरहान भाई आपने भी मतलब मज़ा नहीं आया। इंशाल्लाह मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं कस्टमर को, भाई को हर चीज़ तसल्ली से समझाऊं भी कि भाई इसका ये नुकसान है, इसका ये फ़ायदा, ये वाली चीज़ अच्छी, ये वाली चीज़ बुरी है। ये तो व्यूअर, ये हम गोल टिक्की का ये बोल्ट खोल लेंगे इसका सिलेंडर का, जो कि टाइमिंग चेन की बड़ी गोट का है। ये खोल लेंगे। उसके बाद ये हमने टाइमिंग चेन बाहर निकालनी, ये बाहर निकाल के ये हमारी बाहर निकल गई। ये देखें व्यूअर्स, ये सारी कट गई है। ये क्यों कटी है? ये टाइट स्प्रिंग की वजह से कटी है, क्योंकि जब ये टेंशन रॉड ये नीचे से जाके ऊपर ये पतरी को टाइट करता है, इसका लोड आता है चेन पे, चेन का लोड आता है इस पे, और ये टेंशन रॉड पे। जब टेंशन रॉड पे लोड आता है तो ये हमारी दाना रबड़ हर बार कट जाती है, इसी की वजह से। इंशाल्लाह बकाया मैं अभी गोटे इंशाल्लाह नहीं डाल के फिर आपको मिलता हूँ। ये देखें व्यूअर्स, आप फ़र्क चेक करें, ये पुरानी गोट है, ये न्यू गोट है। अभी इसका फ़र्क आप खुद देखें। आगे से जो भी भाई मतलब कस्टमर है, मैकेनिक भाई हजरात वीडियो देखता है, उससे रिक्वेस्ट है कि वो टाइट वाला स्प्रिंग यूज़ ना करें, वो नरम वाला स्प्रिंग यूज़ करें। इसकी वजह से क्या होता है, नुकसान होता है कस्टमर का, फिर आपका कस्टमर ख़राब होता है। कोशिश किया करें कि बाइक जब खुलती है तो उसको अच्छे तरीके से देख लें, इसमें आपका भी भला है और कस्टमर का भी भला है। अभी इनको सिंपली हम इसको इंशाल्लाह इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के फौरी बाद इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट इसका दिखाते हैं। अब ये देखें, ये टाइमिंग चेन हम इसकी पहले वाली लगाएंगे, हम गोटे नहीं लगाएंगे, टाइमिंग चेन यही वाली लगाएंगे। हमने ज़्यादा खर्चा नहीं बाइक का करवाना है। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये टाइमिंग चेन आ गई। टाइमिंग चेन बिठा के उसके बाद आपने ये गोड वाला बोल्ट आगे कर देना है, ताकि टाइमिंग चेन नीचे गिरे और बोल्ट पे गिरे, अंदर ना चली जाए, वो फिर मेहनत दोबारा होती है। इसके बाद हम करेंगे इसको टामा बोल्ट। इसके बाद हम बड़ी गोट इसकी फ़िट कर लेंगे। बड़ी गोट फिट करने के लिए बोल्ट लगाएंगे, इसको चींटियों की मदद से इसके गोट को ऊपर करके इसको बोल्ट को लगाएंगे। उसके बाद हम ये टाइट कर लें। तो ये बोल्ट को हम टाइट कर लेंगे। बोल्ट टाइट करके इसकी हम छोटी गोट लगाएंगे। छोटी गोट न्यू वाली लगाएंगे। न्यू वाली गोट, ये न्यू वाली गोट है, न्यू वाली गोट लगा लेंगे। इसके बाद हम लगाएंगे टेंशन रॉड।
टेंशन राड लगा के इसके ऊपर वो जो दाना रबर टूटी थी, ये मैं क्रोनफान कंपनी की यूज़ कर रहा हूँ जो कि बहुत अच्छी है। ये हम करेंगे, ये लगा ली जी। तो ये हमने दाना रबर लगा के उसके बाद ये स्प्रिंग, ये देखें नरम वाला लगाना है, ये टाइट वाला नहीं लगाना। ये देखें ये कितना डिफरेंस, ये कितना टाइट है और ये कितना नरम है, ये लगाना चाहिए टाइमिंग चेन का स्प्रिंग। तो हम ये स्प्रिंग टेंशन राड को ऐसे रखना है। हम इसको ऑयल लगाएंगे, ऑयल लगा के हम इसको फिट करते हैं। ये जो एक्स्ट्रा सिलिकॉन वगैरह ये भी अच्छे तरीके से साफ़ करके लगा लेंगे यार। तो ये सिंपली कुछ ऐसे। उसके बाद हम ये वाला बोल्ट लगा लेंगे इसका। ये नीचे सिल्वर की वाशल इसको लगी हुई है, ये बोल्ट को हम ये ऐसे फिट कर लेंगे। मेरे ना ज़रा आज हाथ पे कट लगा हुआ, उसकी वजह से थोड़ा सा ना वीडियो थोड़ी सी हो रही है। बाकी ये है कि इंशाल्लाह एक आधे दिन तक ये भी ठीक हो जाएगा। ये हमने बोल्ट टाइट कर लेंगे। ये बोल्ट टाइट हो गया। बोल्ट टाइट करके अब हम इसका ये देखें, ये टेंशन राड कुछ इस तरह वर्क करता है। जब टाइट स्प्रिंग था तो ये टाइट काम करता था, ठीक है। वो भाई का कहना था मैंने ये पतरी भी चेंज करा ली, टेंशन राड भी चेंज करा लिया, सारा कुछ कर लिया, मेरा मसला हल नहीं हुआ। मैंने कहा भाई इंशाल्लाह आप आएँ, इंशाल्लाह आपका मसला नहीं दोबारा आएगा। उसके बाद ये टाइमिंग चेंज की हमने, ये गराड़ी देखनी है कटी हुई इतनी उधर से, ये बिल्कुल ठीक है, इसका कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो हम सिंपली इसको हम इसका टॉप करके खोली थी, अब इसका टॉप करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसको ऐसे लगाएंगे और सिंपली टाइमिंग चेन को पेचकस की मदद से इसके ऊपर रख देंगे, ऊपर रख के। और ये मैग्नेट देखें इसका ख़राब ना हो जाए, दाना ऊपर नीचे ना हो जाए। अगर ये, मैं आपको एक और चीज़ समझाता हूँ, अगर ये दाना ऊपर नीचे हो जाए तो ये फिर गाड़ी मिसिंग नहीं छोड़ती। अभी ये पूरा टॉप पे है, इधर से भी टॉप पे और इधर पे भी। अभी हम पेचकस की मदद से इसको, ये टॉप पे हो गया, इसके बोल्ट लगा लेंगे। जो हमने तीनों बोल्ट खोले थे वो बोल्ट लगा लेते हैं। ये तीनों बोल्ट लगा के इसको टाइट कर लेते हैं। ये देखिए हम ये टाइट कर लेंगे तीनों बोल्ट। ये 9 नंबर का है, ये टाइट कर लेंगे। ये जैसा आपने देखा कि ये बोल्ट अभी टूट गया, हम इसको क्या करना है, इसको मज़ीद टाइट नहीं करना, हमने आराम से इसको खोलना है। ये देखें ये ऐसे बिल्कुल हल्के आराम से इसको हमने खोलना है। ये खुल गया और ये अब आपको मैं बोल्ट दिखाता हूँ, ये देखें। और ये बोल्ट ये टूट गया। ये चूड़ी आप देख लें, ये चूड़ी देखें, ये टूट गया बोल्ट, ये निशान, ये तरेल आ गई है इस पर, ठीक है। अभी इसका हम जो दुमची वाला बोल्ट लग जाता है वही लगा लें, कोई मसले वाली बात नहीं है इसमें, कि मतलब वो बोल्ट ये बड़ा स्पेशल होता है। आप दुमची वाला सिंपली, अभी मेरे पास दूसरा बोल्ट नहीं था पड़ा, ये मैं दुमची वाला इसको लगा लेता हूँ, ये भी कसाई हो जाएगा। ये है 8 नंबर का, इसको हम टाइट कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये हम टाइट कर लेंगे। टाइट करके अब मैग्नेट उतार लेंगे। मैग्नेट उतार के अब आगे इसकी मैग्नेट प्लेट की बारी। अब ये देखें, अब इसको हम क्या करेंगे, इसको साफ़ करेंगे अच्छे तरीके से। इसको साफ़ करके सील भाई ने न्यू लगाई है, देखिए ये सील नरम है, ये सील नरम है। अब इसको हम जो है ना छल्ला लगाएंगे, न्यू छल्ला लगाएंगे। इसको बोल्ट वगैरह इसके अपने जेन्युइन है, वही इंशाल्लाह कसाई कर लेंगे। ये देखें ये सील छल्ला ऐसे लगाना है, छल्ला लगा लिया। इसके बाद हमने ये करना है कि ये छल्ले के ऊपर ना वाटा आ जाता है। वाट क्यों हम जब वाटा आता है हम ऐसे ही फिट कर देते हैं, फिर इसका नुकसान क्या है, वो जो वाटा आता है वो कट जाता है। जब हम फिट करते हैं वो वाट के साथ वो कट जाता है। उसके बाद हमने ये सिलिकॉन लेनी ग्रे,
ये ज़्यादा नहीं हमने लगानी, ये बिल्कुल हल्की सी हमने लगानी है कि बस लीकेज जो है ना हल्की छल्ला सा कवर कर जाए, क्योंकि आगे आपको पता मौसम चेंज हो रही है, गर्मियाँ, थोड़ा सा कवर कर जाए बस। तो हम ये हल्की सी ये सिलिकॉन ले लेंगे, ये सिलिकॉन लगाने का ये तरीका है। ये आप मैग्ना प्लेट की शुरू से लगाएं, जब हम कसाई करेंगे बाकी सिलिकॉन पीछे खुद ही आ जाएगी। ये देखें, ये बस ये ज़्यादा नहीं लगानी। कई मैकेनिक हज़रात मेरे भाई हैं वो कुछ ज़्यादा ही सिलिकॉन लगा देते हैं, उसका फिर नुकसान होता है बाद में। फिर सिलिकॉन जो है ऑयल पंप के आगे आ जाती है, मतलब फिर ऑयल का इशू होता है, और वैसे भी मतलब कि फ़िटिंग अच्छी नहीं लगती। अभी हम इसको ये सारा फिट हो गया, देख लेंगे, फिर हम इसकी मैग्ना प्लेयर लगाएंगे। मैग्ना प्लेयर लगाएंगे, मैग्ना प्लेयर लगाने सामने आपने देखना है कि पहला बोल्ट सेंटर हो गया। उसके बाद हमने ये 4 मुँह के पेचकस की मदद से इसको हमने पहले ऊपर से हल्का सा कसाई करना है। उसके बाद इसको टी-गोटी की मदद से नीचे से थोड़ा बिठा लेना, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी, बिल्कुल बड़े प्यार से ये बैठ जाती है। ये देखो, ये पूरी मैग्ना प्लेट बैठ गई। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आप शुरू पे कोनों पे लगाएं, बाकी ये सारी लेयर बन के ऊपर आ गई। फिटिंग भी अच्छी हो गई है और ये गंद वगैरह भी एक्स्ट्रा जो है ना नज़र नहीं आएगा। उसके बाद हम ये दूसरा पेज लेके इसको सिंपली कसाई कर लेंगे। उसके बाद हम ये हमर पेज का इसकी मदद से हल्का हल्का इसको बोल्टों को टाइट कर लेंगे। बस ये बोल्ट टाइट हो गया। उसके बाद नीचे वाला बोल्ट टाइट करें। उसके बाद हम मैग्नेट को कपड़ा मारेंगे, मैग्नेट को कपड़ा मार के अभी इसका हम मैग्नेट लगाएंगे। मैग्नेट की काटर आपस में बैठ गई है। उसके बाद हम इसकी वाशर लेंगे मैग्नेट की। पहले मैग्नेट की वाशर लगा लेंगे, उसके बाद मैग्नेट का नट लगा लेंगे जो कि 14 नंबर का है। ये जब आप लगाएं आप कोशिश करें कि इसकी जो चूड़ी है ना वो सीधी लगे। पहले हाथ से चूड़ी लगाएं, चूड़ी सीधी है, ये देखें चूड़ी ऊपर बैठ गई है। फिर इसको हम पानी के साथ कसाई करेंगे 14 नंबर का पानी से। मैग्नेट ग्लेल है, इसको हम मैग्नेट ग्लेल की मदद से टाइट कर लेंगे। टाइट बस बहुत ज़्यादा नहीं करना, उतना का टाइट करना है कि जितना का बस मसला में हमारा हल हो जाए। ये भी टाइट हो गया। उसके बाद जो है ना हमारा आज का जो टॉपिक है, इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ इस टॉपिक में से सीखने को मिलेगा। अभी इंशाल्लाह इसका फ़ाइनल रिज़ल्ट भी आपके साथ शेयर करते हैं कि फ़ाइनल रिज़ल्ट कैसा आया। अच्छा, ये जो कट है, ये कट इसके कट के अंदर आना है। इसके कट के अंदर हम ये बिठा लेंगे ऐसे, और ये बिठा लेंगे, उधर से बोल्ट टाइट हो जाएगा। हमारी टाइमिंग चेन गोटों का इंशाल्लाह मसला जो है ना, अभी इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट भी दिखाते हैं कि कैसा हमने मसला इंशाल्लाह हल किया है इसका। कसाई बहुत ज़्यादा नहीं करनी, कसाई इतनी का करनी है कि बस कसाई पड़ जाए और ये बोल्ट टूटे ना, क्योंकि ये सिल्वर की होती है। ये ज़्यादा कसाई करने से इधर से टूट जाती है। ये गोल्ड टिक्की लगाने के बाद हम इसके टैपर एडजस्ट करेंगे। टैपर एडजस्ट करते हैं, आपको बताते हैं टैपर इसके टाइट थे, लूज़ हैं, कैसे हैं। क्योंकि जब भी इसकी टाइमिंग चेन गोटों का काम करें तो आप लाजमी टैपर चेक करें, चाहे आपने ट्यूनिंग की है चाहे आपने नहीं की। अभी ये देखें, ये टॉप पे है, टैपर कवर हमारे मूव नहीं कर रहे इधर, यानी टॉप पे हमारी जो बाइक है ना। टैपर कर लेंगे। टैपर ऊपर वाला लूज़ है, वो हम नॉर्मल सा टाइट कर लेंगे। ये टाइट कर लिया। उसके बाद नीचे वाला ठीक है। इसके बाद हम टैपर कवर को वापस लगा लेंगे। लगा के अल्लाह का नाम लेके हम इसको इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे, और आप दोस्तों के साथ इसका रिज़ल्ट भी शेयर करता हूँ इंशाल्लाह वो कैसा आया है।
ये तो बेवजह हमने बाइक को स्टार्ट किया और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से हमारा जो मसला है ना अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा हल हो गया। अब ये हल्की सी मैगनर की आवाज़ आएगी, वो केस लगने के बाद बिल्कुल खामोश हो जाएगी, ये आवाज़ सुनी। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा मसला था वो बिल्कुल हल हो गया। मैं अभी ज़्यादा रेस दे के भी आपको इसलिए चेक करवा रहा हूँ कि आप ये ना कहें कि बाद में ये हर चीज़ आपके सामने लाइव हुई है, मतलब आप वीडियो में देख सकते हैं। कोई वीडियो वगैरह हमने एडिट वगैरह नहीं की है, सारी ओरिजिनल वीडियो चल रही है। ये देखिए आप, ये सारा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया जी। तो वीवर्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से हमारा ये जो टाइमिंग चेन गोटो का मसला था, अल्लाह का शुक्र है वो ठीक हो गया। ऐसे ही कोई भी आपके पास कोई भी मतलब नुक्स है, आपसे हल नहीं हो रहा, आप मुझे बताएं, आप मुझे मैसेज करें। मेरा ये व्हाट्सअप नंबर आ रहा होगा, आप इधर मुझे व्हाट्सअप में मैसेज करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ये साथ जो बेल आइकन का जो फिंगर है इसको लाजमी बेल को दबाएं, ताकि मेरी कोई भी नई लेटेस्ट वीडियो आती है वो आप तक पहुंचे और ख़ुद भी इसमें से अच्छी वीडियो देख के ख़ुद भी फ़ायदा उठाएं और साथ अपने दोस्तों, कज़नों, यार बेलियों को भी इंशाल्लाह इसमें शामिल करें। अभी के लिए फरहान भाई को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।